कैसे हैं प्यारे बच्चों। आज की नज़म है मछली जल की रानी है। मछली देखिए बच्चों, जादूगर मछली आ गई। ये अभी होगा इसका जादू। मछली जल की रानी है, जीवन इसका पानी है। हाथ लगाओगे तो डर जाएगी, बाहर निकालोगे तो मर जाएगी। मछली जल की रानी है। आज की कहानी है 3 तोतों की। यार हमें तो कोई खाने के लिए ही नहीं आ रहा। मैं आ गया हूँ, मैं खाऊंगा। ये देखो, ये पंछी आया हुआ है, एक तोता हमें खाएगा। एक और तोता भी ऊपर से आ रहा है, इसने देख लिया है। चले मैं ये खाता हूँ। वो ये कहाँ से आ गया, इसको तो मैं खाऊंगा। इतना फ्रेश एप्पल है। तीनों में इतने हम लड़ाई हो गई और किसी ने एप्पल नहीं खाया। लड़ाई करना बहुत बुरी बात होती है बच्चों। और देखें अब नतीजा क्या मिला, किसी ने भी एप्पल नहीं खाया। मिलके खाते तो सब खा लेते।